अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद इकबाल और आपको खुशामदीद कहता हूं परफेक्ट क्योर उर्दू में। आज एक और ज़बरदस्त सी रेमेडी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज जो रेमेडी हम बनाने वाले हैं वो पुरानी खांसी, जो शदीद खांसी हो जाती है और जो दमा की शिकायत हो जाती है, उन दोनों के लिए नहायत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। इसके अलावा ये रेमेडी आपके जिस्म में होने वाली दर्दों को भी दूर करेगी। जिन लोगों का खून गाढ़ा हो जाता है, जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हो जाते हैं, उनका खून को ये पतला करेगी, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें ही ऐसी हैं जो कि आपके खून को पतला करती हैं और आपकी ये जो बीमारियां मैंने बताई हैं इसको नहायत ही एहसन तरीके से दूर करती हैं। और ये तमाम ऐसी चीज़ें जो आपके डेली किचन के अंदर हर वक्त मौजूद होती हैं, तो प्रॉपर तरीके से अगर इनको इस्तेमाल किए जाए तो उसके बेशुमार फ़ायदे हैं। आज इस फ़ायदे की हम बात कर रहे हैं, वो है जी शदीद खांसी और दमा और खून का पतला करना। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसकी तरफ चलते हैं। और उससे पहले जिन लोगों ने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और जिन लोगों को ये वीडियो पसंद आए, काइंडली इसको लाइक कीजिए, थम्स अप दीजिए और अपने दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर कीजिए ताकि आने वाली अपलोड्स जितनी भी हैं आप बर वक्त देख सकें। तो इसके लिए इस रेमेडी को बनाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है जी, नंबर 1 तो आपके पास अदरक, जो दूसरी चीज़ चाहिए वो है आपको लहसुन, और जो तीसरी चीज़ चाहिए जनाब वो है जी दालचीनी। ये 3 चीज़ें आपको इस रेमेडी को बनाने के लिए रिक्वायर्ड हैं। तो हमें जब इस रेमेडी को बनाना है तो इसकी तरकीब बनाने की क्या होगी कि हमने 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लेना है। ये 2 इंच है तकरीबन, इसका हाफ़ लेंगे। ये 1 इंच का अदरक का टुकड़ा और देसी लहसुन हमने लेना है। अगर उसकी लहसुन देसी है और मोटी उसकी थुरी है तो हमने तीन के करीब, हम जैसे अगर ये मोटा लहसुन है तो इसको हमने 3 थुरियाँ लेनी है। और अगर लहसुन बारीक है तो हम 5 थुरियाँ तक इसकी इस्तेमाल करेंगे। और ये जो दालचीनी है, दालचीनी के हम तकरीबन ये जो उंगली के बराबर 3 इंच होता है, इतने लंबे 2 टुकड़े हम इस रेमेडी को बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये छोटे हैं तो मैं इस तरह के 4 टुकड़े इस्तेमाल करूँगा। जैसे ये 1 2 और 3 और 4, ये जी मैं इसमें डालूँगा इस रेमेडी के अंदर। तो हमें क्या चीज़ रिक्वायर्ड है दोबारा से मैं बता देता हूँ। 1 इंच का अदरक का टुकड़ा, 3 थुरियाँ देसी ऑर्गेनिक लहसुन की, अगर मोटी हैं तो, अगर बारीक हैं तो 5 थुरियाँ, और 3 इंच के इस उंगली के बराबर 2 दालचीनी के टुकड़े। तो इसको आपने 2 कप पानी के अंदर डाल के इसको पकाना है और इतनी देर तक पकाना है कि 1 कप रह जाए। और मैंने आपकी सहूलत के लिए ये देखिए बना के रखा हुआ है। ये नहायत ही शानदार एक ड्रिंक, और इसका कितना खूबसूरत कलर है ये आप देख सकते हैं, और पीने के अंदर भी ज़बरदस्त है। तो ये आपने इसको इस्तेमाल करना है। इसमें हमने कोई मीठा ऐड नहीं किया। अगर आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा गुड़ ऐड कर सकते हैं, इसके अलावा कोई चीज़ इसमें ऐड नहीं करनी। तो इस रेमेडी की मदद से इंशाल्लाह ताला आपकी जो पुरानी खांसी है और जो दमा की शिकायत है वो बिल्कुल दिनों के अंदर ही दूर हो जाएगी। इसको आपने 2 से 3 टाइम दिन के अंदर इस्तेमाल करना है। जिस टाइम भी आपको वक्त मिले, खाना के पहले भी आप पी सकते हैं, खाने के बाद भी आप कम से कम खाने के 1 घंटा के बाद आपने इस्तेमाल करना है। तो खाने से पहले या खाने के बाद जब आपको वक्त मिले, सुबह, दोपहर या शाम, 2 से 3 टाइम आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, तीनों टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपको ये रेमेडी पसंद आई होगी और आप इसको लाइक ज़रूर करेंगे और थम्स अप देंगे और अपने दोस्तों से शेयर करना नहीं भूलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेमेडी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।